फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने सैमसंग गैलेक्सी F15 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में जब भी आप अपने मोबाइल फ़ोन से कॉल करते हैं, फ़ोन करते हैं किसी को भी, तो आवाज़ नहीं आती आपके फ़ोन से। तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं, आज के इस वीडियो में आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपके मोबाइल फ़ोन से अगर आवाज़ नहीं आ रही है फ़ोन पे बात करते समय, तो इसके सॉल्यूशन के लिए सबसे पहले मोबाइल फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट करना है, ठीक है? अगला काम ये करना है, आपके फ़ोन का ये जो फाइल का ऐप होता है ना, इस फाइल के ऐप को ओपन करना है। इसमें आपको नीचे की साइड ऐप्स का ये ऑप्शन टैप करना है। अगले पेज में सबसे ऊपर आपको ये सिस्टम ऐप का ये ऑप्शन टैप करना है। इस पेज में आप नीचे आएँगे तो आपको ये ऑप्शन यहाँ पे मिलता है एंड्रॉइड सिस्टम, इसे टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे की साइड में स्टोरेज का ये ऑप्शन टैप करना है। अगले पेज में आपको नीचे की साइड ये क्लियर कैच का ये वाला ऑप्शन टैप करना है। तो आपका कैच के सामने डेटा 0 हो जाता है, ठीक है ना? अब देखिए, अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन का जो स्पीकर होता है ना, उसे आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है, मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल-मट्टी जमा हो जाती है, जिसके कारण हमारे मोबाइल फ़ोन से आवाज़ नहीं आती है। ध्यान रखिएगा, स्पीकर को ना हल्के हाथों से साफ करना है। ज़्यादा ताकत या दबाव नहीं लगानी है, नहीं तो स्पीकर के अंदर के जो पार्टिकल्स होते हैं वो डैमेज हो सकते हैं। तो इसलिए ध्यान रखना है, हल्के हाथों से साफ करना है, ठीक है ना? अब देखिए, अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस अगर काम नहीं करते ना, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज़ नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। सबसे ऊपर आपको ये सर्च आइकन का ऑप्शन टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे ऑप्शन शो होता है फैक्ट्री डेटा और रीसेट, इसे टैप करना है। आपका फ़ोन डायरेक्टली आपको सेटिंग में लाएगा। फैक्ट्री डेटा और रीसेट का ये ऑप्शन टैप करेंगे तो अगले पेज में सबसे नीचे रीसेट का ये वाला ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फ़ोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फ़ोन को रीसेट करने से पहले 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन का जो डेटा है ना, उसका बैकअप ले लीजिए अपने फ़ोन पे पहले तो। और दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये 2 काम आपको पहले करना है, उसके बाद फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है ना? तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है, तो आपको करना क्या है? देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फ़ोन का जो सर्विस सेंटर है ना, सर्विस सेंटर में चले जाना है, अपना फ़ोन वहाँ पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फ़ोन के ना हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत आ गई होगी, जिसके कारण आपके मोबाइल में फ़ोन पे बात करते समय आवाज़ नहीं आती आपके फ़ोन से। मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन बताए ना, वो मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के ज़रिए बताए हैं, ठीक है?